नीम का थाना में बारिश ने थामी रफ्तार, जल भराव से बढ़ी मुश्किलें। नीम का थाना कोटपुतली। शनिवार को नीम का थाना और आसपास के इलाकों में सुबह से हो रही लगातार बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। शहर में कई जगहों पर नालियां बंद होने से पानी भर गया है, जिससे लोगों को काफी परेशानी हो रही है। रेलवे फ्लाईओवर, रोडवेज बस डिपो और मानसरोवर कॉलोनी जाने वाले रास्ते पर पानी भरने से पैदल यात्रियों को खासकर मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इसी तरह झुंझुनू जिले की उदयपुरवाटी तहसील और कोटपुतली में भी भारी बारिश हुई है, जिससे सड़कों पर जलभराव हो गया है। कोटपुतली से मिले वीडियो में दुपहिया वाहन पानी में डूबे नजर आ रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार अभी और बारिश की संभावना है, जिससे स्थिति और भी बिगड़ सकती है।